हेलो गाइस। तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में। तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे प्लानेटोमी के बारे में। तो दोस्त सबसे पहले आप चैनल को लाइक करें, कमेंट करें एंड सब्सक्राइब करें। तो आज हम पढ़ते हैं प्लांट एनाटोमी के बारे में। फर्स्ट है एनाटोमी ऑफ फ्लोवरिंग प्लांट्स। एनाटोमेटिकली अ प्लांट इज मेड अप ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ टिश्यू। प्लांट होता है वो डिफरेंट काइंड ऑफ टिश्यू से बना होता है। द प्लांट टिश्यूज आर broadly classified into थ्री। एक होता है मेरिस्टेमेटिक, एक होता है मेरिस्टेमेटिक में आता है एपिकल, लेटरल एंड इंटरकैलर। एक होता है परमानेंट। सिंपल और कॉम्प्लेक्स इसके दो टाइप्स हैं। फर्स्ट है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। सेल डिवाइड एक्टिवली एपिकल मेरिस्टम, इंटरकैलरी एंड लेटरल मेरिस्टम। Apical meristem occur at the tip of produces primary tissue, example dermal, vascular and ground tissues. Apical meristem होता है वो टिप पे प्रोड्यूस होता है प्राइमरी टिश्यू से, और इसके एग्जांपल है डर्मल, वैस्कुलर एंड ग्राउंड टिश्यूज। नेक्स्ट है इंटरकैलरी मेरिस्टेम। इंटरकैलरी मेरिस्टेम क्या होता है? ओकर इन ग्रासेस बिटवीन मैच्योर टिश्यूज। जो इंटरकैलरी होता है वो होता है ग्रासेस में होता है, जो कि मैच्योर टिश्यूज होता है। लेटरल क्या होता है? प्रोड्यूसेस सेकेंडरी टिश्यूज कॉल्ड कैम्बियम। एग्जांपल है इसका कैम्बियम। देख सकते हैं आप एपिकल मेरिस्टम, रूट शूट, ये रूट कैप, ये टिश्यूज हैं, ये लीव है, और ये एपिकल मेरिस्टम, इंटरकैलरी एंड लेटरल। नेक्स्ट है परमानेंट टिश्यू। सेल विच डू नॉट फर्दर डिवाइड एट अटेनिंग द स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। परमानेंट टिश्यू वो होते हैं जो डिवाइड नहीं होते हैं स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर एंड फंक्शन में। असिमिलेशन ऑफ फूड एंड इट्स स्टोरेज। असिमिलेशन होती है फूड की और इट्स स्टोरेज की। ट्रांसपोर्टेशन होती है वाटर की, मिनरल की, फोटोसिंथेसिस एंड मैकेनिकल सपोर्ट एंड द मेन फंक्शन ऑफ परमानेंट टिश्यूज। सिंपल टिश्यू वन ऑफ द टाइप ऑफ सेल हैविंग अ सेम स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। सिंपल टिश्यू। नेक्स्ट है कोलन काइमा। कोलन कैमा देख सकते हैं हम डायग्राम में, ये होते हैं ठीक कॉर्नर होते हैं, ये बीच में प्रोटोप्लाज्म होता है, वैक्यूल होता है एंड सेल वॉल होती है। ये एक फाइबर है, एक स्क्लेरन काइमा। स्क्लेरन काइमा की फाइबर देख सकते हैं ल्यूमन होता है, ठीक को सेल वॉल होती है। ये बाहर सेल वॉल होती है, बीच ल्यूमन ऐसा क्लेरिडाई होता है बीच में। और देख सकते हैं पैरन काइमा। पैरन काइमा का ये स्ट्रक्चर है जिसमें कि सेंटर में न्यूक्लियस होता है, ये बीच में इंटरसेल्युलर स्पेस है, ये वैक्यूल्स है एंड ये साइटोप्लाज्म है। कॉम्प्लेक्स टिश्यूज। Complex tissues more than one type of cell that work in coordination. Complex tissue होता है जिसमें वन और मोर सेल्स होते हैं, मोर टाइप ऑफ सेल होते हैं जो इकट्ठे काम करते हैं कोऑर्डिनेशन में, जैसे कि जाइलम एंड फाइलम। जाइलम एंड फ्लोएम करते हैं वाटर और ट्रांसपोर्ट करते हैं और फूड ट्रांसपोर्ट करते हैं। देख सकते हैं इसमें ट्रैकाइड होता है, वेसल्स होते हैं, इसमें स्टीव शीप और एलिमेंट फ्लोएम कैनकाइमा कंपेनियन सेल होता है। तो फ्लोएम होता है ये फूड ट्रांसफर करता है एंड जाइलम वाटर ट्रांसफर करता है। परमानेंट टिश्यू नेम है पैरेन्काइमा। इसका स्ट्रक्चर है सेल्स आर मोस्टली इंडोडाइमेटिक थिन सेल वॉल मेड अप ऑफ सेल। जो इसकी वॉल होती है वो सेल लेयर से बनी होती है। इसका फंक्शन है फोटोसिंथेसिस, सिक्रीशन करना और स्टोरेज करना। नेक्स्ट है कोलनकाइमा। कोलनकाइमा क्लोजली पैक्ड सेल विद नो इंटरसेलुलर स्पेसेस। कोलनकाइमा में कोई भी इंटरसेलुलर स्पेसेस नहीं होते हैं। डिपोजिशन ऑफ सेलुलोज, उसकी डिपोजिशन होती है सेलुलोज की, हेमीसेलुलोज एंड पैक्टिन इन द सेल वॉल में होती है। इसका जो फंक्शन है वो है मैकेनिकल सपोर्ट देता है, क्लोरोप्लाज्म कंटेनिंग सेल एसिमिलेट, फूड को एसिमिलेट करना है। नेक्स्ट है स्क्लेरेन्काइमा। स्क्लेरेन्काइमा elongated cell with thick lignified cell wall, डेड सेल विद नो प्रेजेंट। स्क्लेरेन्काइमा में होता है डेड सेल होता है, प्रोटोप्लाज्म नहीं होता है, प्रेजेंट फाइबर और स्क्लेर, और जो प्रेजेंट होता है फाइबर और स्क्लेरड में। और इसका फंक्शन है मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करना, प्रेजेंट इन द सीड कोट पल्प एंड वॉल ऑफ द फ्रूट। और इसका काम है सीड कोट प्रोवाइड करना, पल्प एंड वॉल ऑफ फ्रूट के बाहर का जो छिलका होता है उसको प्रोवाइड। नेक्स्ट है कॉम्प्लेक्स टिश्यू। कॉम्प्लेक्स टिश्यू के दो पार्ट है, एक है जाइलम, एक है फ्लोएम। Xylem made up of tracheids, vessels, xylem fiber and xylemal parenchyma. Vessels are tracheids and the main transporting material. Two type of primary xylem, xylem and metaxylem. In stem and discharge organism and process at the center. In root is conduct water and root to the stem of leaves. जो xylem होता है इसका काम होता है वाटर को ट्रांसफर करना, H2O। नेक्स्ट है फ्लोएम। फ्लोएम होता है इसका काम होता है ट्रांसपोर्ट करना फूड को। इन एंजियोस्पर्म्स phloem is made up of mammalian cell tube type element, phloem parenchyma and phloem fiber in gymnosperm instead of tube tube and companion cell embryonis and cell in the present. phloem parenchyma is absent in mono, ये मोनिकोटिलेडन्स होते हैं उनमें phloem प्रेजेंट नहीं होता है, और इसका काम है ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड।
नेक्स्ट पढ़ते हैं, देयर इज थ्री टाइप ऑफ टिश्यू सिस्टम, तीन टाइप ऑफ टिश्यू सिस्टम है, एपिडर्मल, ग्राउंड एंड वस्कुलर। द एपिडर्मल टिश्यू systems are made up of epidermal cells, stomata, and epidermal appendages. The ground tissue system form the main bulk of plant. It divided into three zones: cotyledon, parasite, and pitch. The vascular tissue system is formed by the xylem and phloem on the basis of presence of cambium. Location of xylem and phloem. The vessel bundles are different types. The vascular bundle form the conductive tissue and transport water, mineral, and food minerals. ये देख सकते हैं आप, डायग्राम है, स्टोमेटा बीन शेप गार्ड सेल्स है साइड साइड में, स्टोमेटा, और देख सकते हैं आप ये है बीन शेप गार्ड सेल्स है, बीच में ये स्टोमेटा है, स्टोमेटल आर्किटेक्चर है, ये साइड में गार्ड सेल है, ये क्लोरोप्लास्ट है, ये सब्सिडी सेल्स है, और ये एपिडर्मल सेल है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है गार्ड सेल्स है बीच में। Next we have monocotyledon and dicotyledon plants show marked variation of internal structure, the different type, number of location and vascular bundles। आपने जैसे कि डायग्राम में देखा तो इसमें ये मार्क किया गया है किसके जो डिफरेंट टाइप है, नंबर है और लोकेशन है। नेक्स्ट है डाइकोटिलेडन रूट, एपेल्मा इन outermost layer which contain root है, जो सबसे ऊपर की लेयर होती है जो रूट लेयर होते हैं। several layers of cortex present the end of innermost layer epidermis which contain waxy material called suberin from जो कि इसमें waxy material होता है उसको हम बोलते हैं suberin, forming capsican strips। next of parasite which give rise to later root and vascular cambium, जो कि vascular cambium को राइज देता है। टू टू और सिक्स वेस्कुलर बंडल, यहाँ पे टू और सिक्स वेस्कुलर बंडल प्रेजेंट होते हैं। रेडियल एंड एक्सियल वेस्कुलर बंडल होते हैं। यह रूट हेयर से है, कोटेक्स है, एपिडर्मिस है, पेरासाइकल, प्रोटोप्लाज्म, मेटाजर्म, पिच एंड फ्लोएम। नेक्स्ट है मोनोकोटिलिडन्स। The structure is similar to dicot root but possesses xylem bundle and present pitch of large and no secondary growth। इसमें secondary growth नहीं होती है। देख सकते हैं आप डायग्राम, जैसे कि ये रूट हेयर है, ये एपिडर्मिस है, ये कोटेक्स है, एंडोवर्मिस है, पेरासाइकल है, फ्लोएम है, एंड पिच। डाइकोटिलेडन्स स्टेम, द outermost layer of epidermis was cuticle। जो outermost layer होती है एपिडर्मिस की हम उसको बोलते हैं cuticle। Trichomes and stomata made by the present on the epidermis। The cortex consists of three layers। जो cortex होती है इसकी तीन लेयर होती है, outermost hypodermis, middle parenchymus, cortical layer, and endodermis containing starch। जो endodermis होती है उसको वो starch gain करती है। Below endodermis, pericycle and readily located medullary rays are present। Vascular bundle are arranged in a ring। जो vascular bundle होते हैं वो रिंग में अरेंज होते हैं। Vascular bundle को joint open and enlarged protoxylem। ये है, देख सकते हैं आप जैसे कि डायग्राम में बताया गया है, यह मोटोकोटिलेडन स्टेम, iodermis in scalar chimeras and vascular bundle are scattered, co-joint and closed। देख सकते हैं ये डायग्राम, ये एपिडर्मिस है, हाइपोडर्मिस है, वेस्कुलर बंडल्स है, ग्राउंड टिश्यू है, एपिडर्मिस में, हाइपोडर्मिस में वेस्कुलर बंडल, फिलोएम, जाइलम, ग्राउंड शेड, डाइकोटिलेड leaves, also known as a diversional leaf due to the distinct dorsal and ventral side reticulate ventation। The epidermis cover both the upper and lower surface। There is two stomata present in जो axial epidermis में two more stomata present होता है, और जो एपिडर्मिस है वो अपर और लोअर सरफेस को कवर करती है। मेसोफिल सेल्स आर पैरकार्मेंस आर परफॉर्म फोटोसिंथेसिस, और ये फोटोसिंथेसिस को परफॉर्म करते हैं। देख सकते हैं आप डायग्राम, माइटोकॉन्ड्रियल लीव आल्सो नोन एज आइसोबारल एंड बोथ साइड आर सिमिलर। इसके दोनों साइड सिमिलर होती हैं, इसको आइसोबारेटलर भी कहते हैं। एंड पैरेलल वेंटिलेशन होती है इसमें, स्टोमेटा इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है बोथ साइड में। मेसोफिल आर नॉट डिफरेंशिएटेड बिटवीन पैरासाइट एंड स्पॉन्जी पैरेन्काइमा सेल्स, और इसमें सम सेल्स आर एपिडर्मिस आर मॉडिफाइड टू लार्ज। कुछ सेल होते हैं वो मॉडिफाई होते हैं लार्ज सेल में। वस्कुलर बंडल आर ऑफ सेम साइज, और जो वस्कुलर बंडल होता है वो सेम साइज का होता है। थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियो गाइस। आप डायग्राम को देख सकते हैं, ये है बंडल शीट है, ये जाइलम है, ये फ्लोएम है, ये अपने आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और आप उसको अच्छे से भी पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। तो थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियो गाइस।